फ्रेंड्स, सुबह के बज रहे 5:30 और मैं बाहर निकला था वॉकिंग के लिए। और मुझे आगे से बहुत मस्त दिखा। कल हमारा चंद्रयान भी लैंड कर गया चांद पे। और ये देखो, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कितना मस्त सा मौसम हो चुका है। देखो, Wow. ये सनराइज हो रहा है अभी।